सिर्फ क्या करना है, बिजनेस। बेशक आपको कोई बिजनेस नहीं आता, 2-4 साल धक्के खाओगे, नोट छापने की मशीन बन जाओगे थोड़े दिनों में इंशाल्लाह। कमाऊ पूत जो है ना, जिसको जॉब करने वाला कहते हैं, ये हमारे असलाफ का तरीका नहीं। सिर्फ क्या करना है, बिजनेस। बेशक आपको कोई बिजनेस नहीं आता, 2-4 साल धक्के खाओगे, नोट छापने की मशीन बन जाओगे थोड़े दिनों में इंशाल्लाह। कमाऊ पूत जो है ना, जिसको जॉब करने वाला कहते हैं, ये हमारे असलाफ का तरीका नहीं। सिर्फ क्या करना है, बिजनेस।